Good evening, everyone. Right, in the previous lecture we understood, right, the non-tax revenues of the government. Fees is other than, right, is different than the taxes, because taxes mean when a taxpayer pays taxes, he is not entitled for direct benefit. But when a person pays fees, he is entitled to receive direct benefit. So payment made to government for direct benefits is a fees. So government charges various kinds of fees for the services provided by them, like Aadhaar card, PAN card, passport, right? Ab shop act license nikalte tab aapko fees pay karni hoti hai. GST registration karte ho tab aapko fees pay karni hoti hai. There are many kinds of fees, right? Government aapse charge karti hai. That is the fees. Prices of public goods and services. Government, like any other business, also provides different kinds of services. Like they also sell different kinds of goods to the public at a large. And for that purpose, they charge nominal fees, nominal amount. That is their source of revenue. If government provides some special services to special section of people or specific part of the society or the area, right, on the request of those people, obviously, the government charges, right, गवर्नमेंट उनको अलग से चार्ज करती है, दैट इज स्पेशल असेसमेंट, राइट. फाइंस एंड पेनल्टीज लेविड बाय गवर्नमेंट. फाइंस एंड पेनल्टीज, इफ यू ब्रेक द लॉज, इफ यू ब्रीच द लॉज, राइट, गवर्नमेंट इन ऑर्डर टू मेंटेन लॉ एंड ऑर्डर चार्जेस पेनल्टीज एंड द फाइंस, दैट इज ऑल्सो ए सोर्स ऑफ रेवेन्यू. गिफ्ट, ग्रांट्स एंड डोनेशन रिसीव्ड बाय गवर्नमेंट विद फ्रॉम विद इन द कंट्री और फ्रॉम आउटसाइड द कंट्री इज अगेन वन ऑफ द सोर्स ऑफ द नॉन टैक्स रेवेन्यू. Special levies, right? Government in order to avoid consumption of special kind of goods, like you can say liquor or wine, opium, etc. or intoxicants. उनको अगर उन consume करने से health related hazards हो सकते, diseases हो सकते, to prevent that. अब लोगों को तो consume करने से रोक नहीं सकते. So उन पे अलग से separate taxes लगाने से the cost will increase. So there will be some consumers who will give up the consumption because now they cannot afford, or at least prices increase, they will consume less. So to discourage the consumption of such goods, government unpe special taxes lagati hai, and government also borrows money in order to finance the expenditure. That is non-revenue sources, non-tax revenue sources. Again, then. Again, then we talked about the debts, public debt. Public debt is internal debt and external debt. Internal debt is a debt which is raised. Internal debt is a debt which is raised from within the country, maybe from the government banks, maybe from citizens, financial institutions, central bank within the country. That is internal debt. And if the loans or borrowed amount is from external, right, from not within the country, like you are borrowed from the governments, other governments, foreign institutions, in that case, that debt is called as external debt. Try to understand, internal debt is raised within the economy, external debt is raised outside the economy. Internal debt is voluntary or compulsory in the nature. You can make, like, you can request the public to contribute to you, give loan to you, or you can make it compulsory. If circumstances needs government to ask public to give them loan compulsorily, then that is a compulsory in the nature. But external debt cannot be compulsory, it is voluntary only. Use of domestic currency. So raising the loan and repayment of the loan, and at the same time repayment of the interest of that, requires like local currency only, domestic currency. But in case of external debt, when you raise the external debt, when you repay the external debt, when you repay the interest, everything requires use of foreign currency, right? Domestic internal loans are less complex as compared to external debt. Okay, then again, fiscal policy is a policy by the government related to public expenditure, public revenue, and public debt. इन तीनों के रिलेटेड जो पॉलिसी गवर्नमेंट ड्राफ्ट करती है उसको बोलते हैं फिस्कल पॉलिसी, ठीक है. देन फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन.
फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन मतलब ये जो पॉलिसी है, फिस्कल पॉलिसी को ठीक से इम्प्लीमेंट करना, उसको इवैल्यूएट करना, उसमें चेंजेस करना, उसके लिए जो जो चीजें चाहिए वो जो गवर्नमेंट करती है टॉप टू बॉटम दिल्ली से ग्राउंड लेवल तक, वो सब जो चीजें होती है उसको बोलते हैं फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन। ठीक है, नाउ वी हैव टू अंडरस्टैंड द बजट। उसमें से दिस टाइप्स ऑफ बजट इज नॉट गिवन नॉट इन द एग्जाम। टाइप्स ऑफ बजट इज नॉट पार्ट ऑफ यूर सिलेबस। ठीक है, सो ट्राई टू अंडरस्टैंड। सो हमें समझना है व्हाट डू मीन बजट। ट्राई टू अंडरस्टैंड, जैसे 1 फरवरी को बजट अनाउंस होगा, बजट इज बैकवर्ड लुकिंग एज वेल एज फॉरवर्ड लुकिंग। बजट इज बैकवर्ड लुकिंग एज वेल फॉरवर्ड लुकिंग, मैं आऊंगा। बजट इज राइट, हम बजट पे डिस्कस कर रहे हैं। बजट इज एन इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट ऑफ द फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन थ्रू विच ऑल फाइनेंशियल अफेयर्स ऑफ द स्टेट्स आर रेगुलेटेड। बजट इज फाइनेंशियल स्टेटमेंट, बजट इज अ फाइनेंशियल स्टेटमेंट शोइंग द एक्सपेक्टेड रिसीट्स। गवर्नमेंट कितना एक्सपेक्ट करती है इनफ्लोज एंड प्रपोज्ड एक्सपेंडिचर ऑफ द गवर्नमेंट इन द कमिंग फाइनेंशियल ईयर। सो बजट टॉक्स अबाउट लाइक जो हमारा फर्स्ट फेब को बजट आएगा 2021 को, इट विल टॉक अबाउट द ईयर। ट्राई टू अंडरस्टैंड, अभी जो बजट आएगा, ध्यान देना, मैं आपको 3 ईयर समझाता हूं। देयर आर 3 ईयर्स, द करंट ईयर 2021 जो 31 मार्च पे खत्म होगा, राइट ना। प्रीवियस ईयर, अभी जो ईयर चल रहा है, इस ईयर में बजट आएगा। फर्स्ट फेब 21 को बजट आएगा। ठीक है, ट्राई टू अंडरस्टैंड। इसके पहले का ईयर 2019 to 2020 एंड नेक्स्ट ईयर रहेगा 2021 to 2022। ये बजट क्या बोलेगा? ये जो 1 फरवरी 2021 को जो बजट अनाउंस होने वाला है, इट विल टॉक अबाउट द एक्चुअल फिगर्स ऑफ 1920 खत्म हो चुका है, उसके एक्चुअल फिगर्स देगा। देन इस पीरियड का 1 फरवरी तक इट विल गिव एक्चुअल फिगर्स एंड लास्ट 2 मंथ्स का जो अभी होना बाकी है उसके रिवाइज फिगर्स। या आप करंट ईयर जो रहेगा आप बोलो रिवाइज फिगर्स, जो करंट ईयर रहेगा वो रिवाइज फिगर्स रहेगा। एंड नेक्स्ट ईयर का देंगे एक्सपेक्टेड फिगर्स। लिख लेना ये, जो बजट 1 फरवरी 2021 में रिलीज होगा, जो अनाउंस किया जाएगा, इट विल टॉक अबाउट 3 ईयर्स। एक जो कंप्लीट हो चुका है प्रीवियस ईयर 1920 पास्ट ईयर, दिस इज प्रीवियस ईयर, दिस इज करंट ईयर जो ऑनगोइंग ईयर है, एंड दिस इज योर नेक्स्ट ईयर। सो ये जो बजट होगा इट विल टॉक अबाउट 3 थिंग्स। एक्चुअल फिगर्स ऑफ 1920 में एक्चुअल रिसीट्स कितने थे, एक्चुअल एक्सपेंडिचर कितना था, सरप्लस था या डेफिसिट था। सो 1920 के एक्चुअल फिगर्स प्रेजेंट किए जाएंगे इन पार्लियामेंट। 2021 के रिवाइज फिगर्स दिए जाएंगे, बिकॉज 2021 ऑलमोस्ट खत्म होने पे, तो उसके रिवाइज फिगर्स, रिवाइज रिसीट्स एंड रिवाइज एक्सपेंडिचर प्रेजेंट किया जाएगा पार्लियामेंट में। एंड जो नेक्स्ट ईयर है, जो आने वाला है 2021 के, उसके एक्सपेक्टेड फिगर्स देंगे। सो ट्राई टू अंडरस्टैंड, ये मैं यहां पे डायग्राम निकाल रहा हूं, ध्यान देना। होता क्या है बेसिकली, सपोज दिस इज योर करंट ईयर, ये अभी ठीक है, फिर नेक्स्ट ईयर में क्या होगा, ध्यान देना। नेक्स्ट ईयर में जो बजट आएगा वो कब आएगा, 1 फरवरी 2022 में बजट आएगा, बराबर। तो वो जो बजट आएगा, ध्यान देना, वो कौन से ईयर्स का रहेगा, ध्यान देना मैं क्या कर रहा हूं प्लीज, वो रहेगा 2020, 21
22 एंड 23। ये आज हम यहां पे 1 फरवरी 2021, नेक्स्ट ईयर में बजट आएगा 1 फरवरी 2022, उस ईयर में ये करंट ईयर होगा। 1 फरवरी 2022 में करंट ईयर रहेगा, ये प्रीवियस ईयर होगा और नेक्स्ट ईयर होगा। ट्राई टू अंडरस्टैंड। आगे, आर यू गेटिंग माय पॉइंट? सो मैं क्या दिखाना चाहता हूं, ये देखो, जो आज नेक्स्ट ईयर है, आज नेक्स्ट ईयर है, वो नेक्स्ट ईयर में क्या हो जाएगा? करंट ईयर हो जाएगा। जो आज करंट ईयर है वो नेक्स्ट ईयर में हो जाएगा प्रीवियस ईयर। तो होगा क्या नेक्स्ट ईयर में, ध्यान देना क्या हो रहा है। आज हम जो एक्सपेक्टेड वैल्यूज दे रहे हैं, देखो आज 1 फरवरी 2021 को हम तीन वैल्यूज देंगे, 1920 की एक्चुअल वैल्यू देंगे, करंट ईयर 2021 की रिवाइज वैल्यूज देंगे, एंड नेक्स्ट ईयर 2021 की एक्सपेक्टेड वैल्यूज देंगे। फिर क्या होगा, आज के जो रिवाइज वैल्यूज है, आज के जो रिवाइज वैल्यूज है नेक्स्ट ईयर में वो फाइनल हो जाएंगे। तो ये रिवाइज वैल्यूज नेक्स्ट ईयर में बन जाएंगे एक्चुअल वैल्यूज। ये जो हम एक्सपेक्टेड वैल्यू दे रहे हैं नेक्स्ट ईयर के, एक्सपेक्टेड वैल्यू, तब वो एक्चुअली क्या होगा, एक ही मंथ बाकी होगा, फरवरी मार्च ही बाकी होगा, तब उनके रिवाइज वैल्यूज देंगे, ऑलमोस्ट वो वैल्यूज फाइनल हुए होंगे रिवाइज वैल्यूज। एंड फिर 21, 22, 23 के एक्सपेक्टेड वैल्यूज आएंगे। सो ऐसे एवरी ईयर क्या होगा, एक ईयर कट होगा नेक्स्ट ईयर ऐड होगा, एक ईयर कट होगा एक ईयर ऐड होगा, फिर नेक्स्ट ईयर में एक ईयर कट होगा नेक्स्ट ईयर ऐड होगा। तो ट्राई टू अंडरस्टैंड, आज मैं जो एक्सपेक्टेड वैल्यू देने वाला नेक्स्ट ईयर का, वो नेक्स्ट ईयर में रिवाइज वैल्यूज में आ जाएगा, मतलब क्योंकि वो नेक्स्ट ईयर में वो ऑलमोस्ट फाइनल हुए होंगे, ठीक है। एंड आज जो मैं रिवाइज वैल्यू दे रहा हूं वो फाइनल हो जाएंगे नेक्स्ट ईयर में। सो आज के रिवाइज वैल्यूज, आज के बजट में जो रिवाइज वैल्यू के करंट ईयर के, नेक्स्ट ईयर के बजट में एक्चुअल पता चल जाएगा। आज जो हम फ्यूचर के जो एक्सपेक्टेड वैल्यू दे रहे हो, नेक्स्ट ईयर में रिवाइज वैल्यू हो जाएंगे, बिकॉज तब तक वो फाइनल हुए होंगे, ऑलमोस्ट फाइनल हुए होंगे, ठीक है। तो वो हुए होंगे आपके रिवाइज। एंड फिर एक नया ईयर आ जाएगा, उसके एक्सपेक्टेड वैल्यूज आएंगे। सो बजट इज फॉरवर्ड लुकिंग एज वेल एज बैकवर्ड लुकिंग। आज हम है 1 फरवरी 2021, हम पीछे भी देख रहे हैं, 1920 भी देख रहे हैं, आगे भी देख रहे हैं, 2021, 2022 भी देख रहे हैं। सो एवरी बजट टॉक्स अबाउट 3 ईयर्स, पास्ट ईयर, करंट ईयर एंड नेक्स्ट ईयर। पास्ट ईयर के एक्चुअल वैल्यूज, करंट ईयर के रिवाइज वैल्यूज एंड नेक्स्ट ईयर के एक्सपेक्टेड वैल्यूज। जब हम 1 फरवरी 2022 में रहेंगे तब हम बोलेंगे पास्ट ईयर के एक्चुअल वैल्यूज 2021, करंट ईयर 2021-22 के रिवाइज वैल्यूज एंड नेक्स्ट ईयर 2022-23 के एक्सपेक्टेड वैल्यूज। एवरी ईयर जब 1 फरवरी को बजट दिया जाएगा, दैट विल टॉक अबाउट द 3 ईयर्स, ठीक है। सो देखेंगे क्या है। सो बजट इज क्या लिखा है, देखो, इज अ फाइनेंशियल स्टेटमेंट, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट इज अ फाइनेंस स्टेटमेंट, ठीक है, शोइंग एक्सपेक्टेड रिसीट्स एंड द प्रपोज एक्सपेंडिचर ऑफ द गवर्नमेंट इन द कमिंग फाइनेंशियल ईयर। नेक्स्ट ईयर में जो एक्सपेक्टेड वैल्यूज है उसके बारे में बात करेगा। इन इंडिया फाइनेंशियल ईयर इज फ्रॉम 1 अप्रैल टू 31 मार्च, आर्टिकल 112, इसको अंडरलाइन करके रखना, राइट, एमसीक्यूज में पूछते हैं। आर्टिकल 112 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द इंडिया हैज अ प्रोविजन फॉर एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। एवरी ईयर जैसे हम एज अ बिजनेस बैलेंस शीट एंड पीएनएल बनाते हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट, इनकम एंड एक्सपेंडिचर बैलेंस शीट करते हैं, वैसे गवर्नमेंट इज सपोज टू प्रिपेयर एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, दैट इज एज पर आर्टिकल 112। अगर 112 नहीं होता तो गवर्नमेंट वो भी नहीं बनाती, ये भी रियलिटी है। अगर आर्टिकल 112 नहीं होता, गवर्नमेंट बोलती है हमारा काम ही नहीं है, वो प्रेजेंट ही नहीं करते बजट। ट्राई टू अंडरस्टैंड, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द करंट गवर्नमेंट, मैं किसी भी गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ, बिकॉज नो वन टेक्स दैट मच रिस्पॉन्सिबिलिटी। बट आर्टिकल 112 रिक्वायर्स एवरी गवर्नमेंट टू प्रिपेयर एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, दैट इज बजट, ठीक है। In every budget, a set of 7 budget documents describes the details of government finance in India. So there are total 7 budget documents. Abhi aapne recently padha hoga, kal ya parso hi news aayi hai, right? You can check those original documents using an app. Wo app download kar lena, right? I will share the link. Ab first web ke pehle wo download karo. First web ke end mein you will get all those 7 original documents in the app. ठीक है? So in every budget, a set of 7 documents, budget documents, describes the details of government's finance in India. The word budget
This is also important for the one mark. The word budget is derived from the French word budget, right? Which means a bag or a wallet. Budget means a bag or a wallet containing financial proposals. So budget talks about the financial proposal, like women development के लिए कितना जाएगा, right? Employment generation के लिए कितना जाएगा, defence के लिए कितना जाएगा, education के लिए कितना जाएगा, banking sector में कितना जाएगा, manufacturing को कितना जाएगा, उसमें भी कौन से industry को कितना मिलेगा? So it talks about the financial proposals. Government कितना loan waive करने वाली है, right? Government NABARD को कितना देने वाली है, government farmers को कितना देने वाली है, वगैरह वगैरह. All those financial proposals. ठीक है? These financial proposals are in the form of government expenditure and revenue. So it is derived from, the word budget is derived from the French word budget, which means a bag containing financial proposals. Then India ke isme annual financial statement word use kiya gaya, na ki budget. Annual financial statements. Budget is divided into two parts. Ek hota hai revenue budget and dusra hota hai capital budget. बजट इंडिया का जो बजट होता है वो दो में डिवाइड किया जाता है, रेवेन्यू बजट एंड कैपिटल बजट. रेवेन्यू बजट टॉक्स अबाउट रेवेन्यू रिसीट्स एंड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर. कैपिटल बजट टॉक्स अबाउट कैपिटल रिसीट्स एंड कैपिटल एक्सपेंडिचर. सो देखते हैं, सेंट्रल बजट प्रोविजंस आर डिवाइडेड इनटू रेवेन्यू बजट एंड कैपिटल बजट. व्हाट इज रेवेन्यू बजट? रेवेन्यू रिसीट्स एंड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर. इट कंटेन्स रेवेन्यू रिसीट्स एंड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ऑफ द गवर्नमेंट. Revenue budget will talk about revenue receipts and revenue expenditure. Revenue receipts are divided into tax and non-tax, are divided into tax receipts and non-tax revenue. Revenue expenditure comprises of interest paid on government borrowings, subsidies given and grants given to state government. Then what is the capital budget? Capital budget talks about capital receipts and capital expenditure. Consist of capital receipts and capital payments or capital expenditure. Capital receipts are government loans raised from public and Reserve Bank of India, disinvestments of the equity holding in the public sector enterprises. Government unke jo government companies hoti hai usme government ne invest kiya hota, right? When government invest in those companies usko investment bolte hai. And when government sells that investment, like example, Air India is available for sale. Government want to disinvest. Investment ko sell karne ke word ko bolte hai disinvest. Government is disinvesting in the ONGC. Government is disinvesting in Air India. Matlab government uske jo shares government ke paas hai, government market mein sell karegi, bidder ko sell karegi, and government will get money. That money is not recurring, that is non-recurring, wo capital in the nature ho gaya. So government receives capital receipts, right, through borrowings and disinvestment. Right, disinvestment of the equity holdings in the public sector undertakings or enterprises. Loans received from foreign governments and other foreign bodies, state deposit funds, special deposits, etc. So jo loans lete government or disinvestment through jo paisa aata hai, long term ke liye jo paisa aata hai, jo non-recurring in the nature rehta hai, wo aa gaya capital receipts. Capital payments, जो assets create करेंगे, refer to the capital expenditure on various development projects, investments by the government. Government invest करती है in many things. Governments loan देती है, loans given to state governments and government companies, corporations and other parties, etc. Besides, it includes expenditure on social and community development, defense and general services. ठीक है? So this is all about. Let's see. हमें मिलता है क्या, एक सेकंड, लेट मी चेक, कोई बजट डॉक्यूमेंट मिलता है क्या? लेट मी चेक. अगर कोई बजट डॉक्यूमेंट मिलता है तो अच्छी बात होगी. लेट मी चेक. लेट सी. ठीक है, ये जो मोबाइल ऐप है ना वो डाउनलोड करना होगा. इफ यू गो एंड इंडिया बजट डॉट जीओवी डॉट इन डालोगे, ये मोबाइल ऐप है ना, ये आपको डाउनलोड करना होगा. और ये जो नया बजट आएगा उसके आपको सब डॉक्यूमेंट्स उसमें आप देख सकते हो. ठीक है, दिस इज फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम.
then previous union budgets. Let's see. देखो की बजट डॉक्यूमेंट्स विच आर द की बजट डॉक्यूमेंट्स देखो द लिस्ट ऑफ बजट डॉक्यूमेंट्स ये कौन सा ईयर का है 2021 मतलब ये बजट कब प्रेजेंट हुआ ये बजट प्रेजेंट हुआ होगा 1 फरवरी 2020 में 1 फरवरी 2020 लास्ट ईयर जब बजट प्रेजेंट किया फॉर 2021 उसकी बात कर रहे हैं The list of budget documents presented to the parliament besides the finance minister's budget speech is given below. Annual financial statements, demands for grants, finance bill, मतलब income tax के जो changes आते हैं ना finance bill में आते हैं. Statement, right, mandated by FRBM Act. FRBM Act, ठीक है. Then आगे मैक्रो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क स्टेटमेंट दूसरा है जस्ट फॉर योर इंफॉर्मेशन मीडियम टर्म राइट फिस्कल पॉलिसी कम फिस्कल पॉलिसी स्टेटमेंट एक्चुअली व्हाट इज एफआरबीएम एफआरबीएम इज फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी बजट बजट मैनेजमेंट एक्ट लेट मी चेक एफआरबीएम एक्ट मैनेजमेंट है इट इज फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड बजट मैनेजमेंट बराबर बोला मैंने फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड बजट मैनेजमेंट एक्ट 2003 एक्चुअली क्या होता था ये गवर्नमेंट वाले ना कुछ भी खर्चा करते थे किसको भी कितना भी खर्चा करते थे देयर वाज नो रिस्पॉन्सिबिलिटी तो गवर्नमेंट ने बाद में क्या लाया एफआरबीएम एक्ट लाया फिस्कल राइट रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड बजट मैनेजमेंट एक्ट क्या उन्होंने उसमें उस एक्ट में गवर्नमेंट पर रिस्ट्रिक्शन डाले कि आप किस पे कितना खर्चा कर सकते हो अननेसेसरी खर्चे नहीं करने तो उसके लिए वो एफआरबीएम एक्ट लाया तो उस एक्ट के हिसाब से राइट दे हैव टू प्रोवाइड टू स्टेटमेंट मैक्रो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क स्टेटमेंट एंड मीडियम टर्म फिस्कल पॉलिसी कम फिस्कल पॉलिसी स्ट्रेटेजी स्टेटमेंट एक्सपेंडिचर बजट रिसीट बजट एक्सपेंडिचर प्रोफाइल बजट एट ए ग्लांस मेमोरेंडम एक्सप्लेनिंग द प्रोविजंस ऑफ द फाइनेंस बिल मतलब इनकम टैक्स के जो चेंजेस आए उसके रिलेटेड इंफॉर्मेशन रहेगी आउटपुट आउटकम मॉनिटरिंग फ्रेमवर्क की फीचर्स ऑफ द बजट 2021 ठीक है देन एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट वगैरह लेट मी चेक ये की बजट डॉक्यूमेंट्स है दूसरा देखते हैं ठीक है दूसरा लेट मी हाँ एक्चुअली इसमें जाओगे ना तो आपको चीजें मिल जाएगी एग्जाम्पल रिसीट बजट देखते हैं हम रिसीट बजट टैक्स रेवेन्यू ध्यान देना रिसीट बजट मैंने बोला था देखो कौन कौन से ईयर दिए उन्होंने एक्चुअल वैल्यूज ऑफ 18-19 ध्यान देना ये बजट कब बना है ध्यान देना प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड ये एक्चुअल बजट है आपके सामने ध्यान देना क्या कर रहा हूं लेट मी ध्यान देना अगर आपको थोड़ा समझ में आता है ये बजट कब दिया गया था ध्यान देना ये बजट दिया गया था टाइमलाइन समझ लेना ये बजट दिया गया ऑन उसका फर्स्ट ईयर था 1920 और ये बजट प्रेजेंट किया गया 1 फरवरी दिस बजट वॉज गिवन ऑन 1 फरवरी 2020 और 2021 तीन ईयर होनी चाहिए दिस इज फर्स्ट ईयर इसके एक्चुअल वैल्यूज रहेंगे 18-19 के एक्चुअल वैल्यूज है एक्चुअल वैल्यूज यस इस ईयर के इसको दो में डिवाइड किया होगा आपने क्या बजट किया था आपका क्या इस्टीमेट था और एक्चुअल कितने आ गए इस ईयर के दो कॉलम्स है एक आपने क्या एक्सपेक्ट किया था और रिवाइज कितना एक्चुअल में कितना गया बिकॉज ऑलमोस्ट ईयर खत्म होने पर रिवाइज वैल्यूज एंड इस ईयर तो अभी तक कुछ नहीं हुआ है वो एक्सपेक्टेड वैल्यूज बजट तो ट्राई टू अंडरस्टैंड टोटल चार कॉलम्स आ गए करंट ईयर के दो आ गए एक आपने क्या टारगेट रखा था
और एक्चुअल में कितना कितना हुआ, ठीक है। ऑल फिगर्स आर इन क्रोर्स। देखो कॉर्पोरेट टैक्स, देखो टैक्स रेवेन्यू, राइट, एंड दूसरा है राइट नीचे रहेगा कहां पे, राइट, टैक्स रेवेन्यू के बाद में रहेगा नॉन टैक्स रेवेन्यू कहां पे, तो ये टोटल टैक्स रेवेन्यू है, ये टोटल टैक्स रेवेन्यू है। सो ये टैक्स रेवेन्यू बजट है, दिस इज टैक्स रेवेन्यू बजट, रिसीट बजट, ठीक है। टैक्स रेवेन्यू देखो कॉर्पोरेट टैक्स, कॉर्पोरेट टैक्स टारगेट कितना था, सम 6,57,312 करोड़, तब तक कितना अचीव हुआ है, रिवाइज कितना हुआ है 5,28,000, मतलब एक्सपेक्टेशन से कम है, ठीक है। ये आ गया आपका कॉर्पोरेट टैक्स, टैक्सेस ऑन इनकम, इनकम टैक्स वगैरह, ठीक है। टारगेट था, टारगेट था कुछ तो 7,66,000 का, अचीव हुआ 6,10,000 का, राइट। आगे वेल टैक्स, मैंने बोला वेल टैक्स नहीं है, मैंने बोला था एबोलिश हुआ है। आगे नेक्स्ट, देन कस्टम्स, ठीक है, यूनियन एक्साइज ड्यूटीज, अभी भी लिकर वगैरह पे है, वैट वगैरह है, स्टेट सर्विस टैक्स, देन अदर टैक्सेस वगैरह, बहुत कुछ चीजें रहेंगी, जीएसटी, टैक्सेस राइट ऑफ यूनियन टेरिटरीज, अलग से ले लिया, यूनियन टेरिटरीज आर गवर्न बाय द सेंट्रल ओनली, राइट। सो ओवरऑल आप देखोगे ग्रैंड टोटल, एक्चुअल 1890 में टैक्स कलेक्शन था 13,17,211 क्रोर्स, 13,11,211 क्रोर्स का टैक्स कलेक्शन था, टैक्स रिसीट्स थे, बजेटेड था करंट ईयर के लिए बजेटेड था राइट 16,49,581 क्रोर्स, एक्चुअल में रिवाइज दिख रहा है, उनको लग रहा है कि 31 मार्च तक, एक्चुअल में उतना होगा नहीं, उनको लग रहा है कि 15,04,586 क्रोर्स ही कलेक्ट होंगे, एंड नेक्स्ट ईयर के लिए उन्होंने टारगेट रखा है, नेक्स्ट ईयर के लिए उन्होंने टारगेट रखा है 16,35,904। ये जो रहेगा ना, ये इस ईयर में, ये जो बजटेड है ना, इस ईयर में इसके दो कॉलम्स आएंगे, इस ईयर का बजट देखना, इसके दो कॉलम्स रहेंगे, इसके रहेगा बजटेड, ये वाला कॉलम वैसे वैसे रहेगा और रिवाइज रहेगा इस ईयर के बजट में, दिखाऊंगा मैं आपको फर्स्ट फिफ्थ के बाद, इसके दो कॉलम्स दिखेंगे आपको, इसके दो कॉलम दिखेंगे, पता चलेगा कितना रिवाइज है, एक्चुअली कितना हो रहा है, ठीक है। आगे नहीं, आगे देखो और क्या है, ठीक है, नॉन टैक्स रेवेन्यू देखो, नॉन टैक्स रेवेन्यू देखो, नॉन टैक्स रेवेन्यू, इंटरेस्ट रिसीट्स, गवर्नमेंट रिसीव्ड इंटरेस्ट ऑन लोन्स गिवन, लोन्स गिवन टू स्टेट्स, लोन गिवन टू यूनियन टेरिटरीज, अदर इंटरेस्ट रिसीट्स वगैरह, राइट, बाकी सब चीजें, देन डिविडेंड एंड प्रॉफिट्स, गवर्नमेंट रिसीव्स डिविडेंड फ्रॉम देयर इन्वेस्टमेंट इन द पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेस, डिविडेंड फ्रॉम पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेस एंड अदर इन्वेस्टमेंट, गवर्नमेंट ने ओएनजीसी में इन्वेस्टमेंट है, एयर इंडिया में इन्वेस्टमेंट है, तो वो जब डिविडेंड देते हैं, दैट इज रेवेन्यू रिसीट ऑफ द गवर्नमेंट, राइट, डिविडेंड एंड सरप्लस ऑफ द रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, नेशनलाइज बैंक एंड फाइनेंशियल, उनके जो सरप्लस आया है, सरप्लस दैट इज बिलोंग्स टू होम गवर्नमेंट, देन फिस्कल सर्विसेस, इन लाइक फिस्कल सर्विसेस, गवर्नमेंट करेंसी वगैरह ट्रेड करती है ना, आरबीआई करेंसी वगैरह ट्रेड करती है, दे सेल डायमंड, दे सेल डॉलर्स एंड दे परचेज डॉलर्स, उस पर जो उनका गेन वगैरह हुआ होगा, करेंसी, कॉइनेज एंड मिंट, प्रॉफिट फ्रॉम सर्कुलेशन ऑफ द कॉइन्स, प्रॉफिट फ्रॉम सर्कुलेशन ऑफ द कॉइन्स, अदर फिस्कल सर्विसेस एक्सेट्रा, राइट, जनरल सर्विसेस, एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेस, राइट, एग्जाम्पल पब्लिक सर्विस कमीशन, पोलिस, सरप्लस सप्लाईज एंड डिस्पोजल्स, स्टेशनरी एंड प्रिंटिंग, पब्लिक वर्क वगैरह, वो आपको देखना होगा, जेल्स वगैरह, जेल से भी कोई रेवेन्यू कलेक्ट होता होगा, राइट, ये बाकी सब उनके सब उन्होंने एग्जाम्पल दिया, देख सकते हो यहाँ पे, देयर आर मेनी, सोशल एंड कम्युनिटी सर्विसेस, एजुकेशन, स्पोर्ट्स, आर्ट, कल्चर, मेडिकल एंड पब्लिक हेल्थ, गवर्नमेंट के हॉस्पिटल्स रहते हैं, फैमिली वेलफेयर, हाउसिंग, अर्बन डेवलपमेंट्स वगैरह वगैरह, ये सब चीजें रहेंगे, राइट, इकोनॉमिक सर्विसेस, इकोनॉमिक सर्विसेस, सो ऑल दोस थिंग्स, बाकी सब आ गया, ये आ गया उनके टोटल। आगे कैपिटल रिसीट्स में क्या क्या है, देखो कैपिटल रिसीट्स में क्या है,
रिकवरीज ऑफ द लोन्स एंड एडवांसेस, जो गवर्नमेंट ने लोन्स दिए वो रिकवर हुए, बराबर, कैपिटल रिसीट्स, लोन्स गिवन फ्रॉम स्टेट गिवन टू स्टेट गवर्नमेंट वो रिकवर हुए, राइट। उसके बाद आप देख सकते हो नीचे मिसलेनियस कैपिटल रिसीट, डिसइन्वेस्टमेंट रिसीट्स, डिसइन्वेस्टमेंट ऑफ द गवर्नमेंट स्टेट इन पब्लिक सेक्टर बैंक्स एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, बहुत सारी चीजें हैं। टोटल नॉन डेट रिसीट्स विदाउट डेट इतना आया, फिर लोन लेके कितना आया, डेट बोरोइंग्स मार्केट लोन, राइट, देन इंश्योरेंस ऑफ स्पेशल सिक्योरिटीज वगैरह, ये गवर्नमेंट ने लोन लिए, ठीक है। सो टोटल रिसीट्स, सिक्योरिटीज अगेंस्ट द स्मॉल सेविंग्स, स्टेट प्रोविडेंट फंड्स, अदर रिसीट्स, रिलीफ बॉन्ड्स वगैरह, ये बहुत कुछ रहेगा। इतना हमें डिटेल में नहीं जाना है, बट मैं आपको दिखा रहा हूँ एक्सटर्नल डेट्स जैसे बात हुई थी, राइट। देन उसके बाद ये सब चीज है, उन्होंने नेट लिया, देखो आप देखोगे तो उन्होंने क्या किया, आप देखो यहां पे देखो क्या लिखा है, जर्मनी से कितना लिया, रिसीट कितना है, पेमेंट रिपेमेंट कितना है, तो नेट लिया होगा उन्होंने, ठीक है, नेट लिया उन्होंने, टोटल एट द टाइम उन्होंने नेट ली होगी, टोटल एट द टाइम नेट ली है। देखो बायलेटरल देखो ना, यहां पे देखो एक्सटर्नल लोन्स, देखो एक्सटर्नल लोन्स आपको समझेगा, इंटरनेशनल बैंक फॉर रिकंस्ट्रक्शन डेवलपमेंट, उनसे कितना लिया, कितना रिपेड किया उस साल में, तो टोटल कितना मिला हमें, इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन, उनसे कितना लिया, कितना रिपेड किया, नेट कितना मिला, इंटरनेशनल फंड फॉर एग्रीकल्चर डेवलपमेंट, उनसे कितना लिया, उनको कितना रिपेड किया, नेट कितना मिला, एशियन डेवलपमेंट बैंक से कितना लिया, रिपेड कितना किया, नेट कितना आया, ईस्टर्न यूरोपियन कम्युनिटी, उनसे रिसीट्स कितना है, पेमेंट कितना, नेट कितना है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पेट्रोल, ओपेक, ओपेक कंट्रीज ना, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्रीज, उनसे कितना लिया, उनको उनसे लोन कितने लिए साल भर में, कितने रिपे किए, कितना बाकी है, न्यू डेवलपमेंट बैंक्स, अब देखो लाइक टोटल एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर बैंक, वो एशिया के ये सब चीजें थी, दिस इज रिलेटेड टू एशिया, ठीक है। फिर बाहर से देखो लाइक आगे देखो जर्मनी बायलैटरल, मतलब बिटवीन द टू कंट्री, जर्मनी से हमने कितने का लोन लिया, उनको कितना रिपेड किया, नेट कितना है, देखो फ्रांस, जापान, लाइक स्विट्जरलैंड, यूएसए, एक्चुअली यूएसए के केस में आप रिपेमेंट ज्यादा देखोगे, देखो यूएसए के केस में रिपेमेंट ज्यादा देखोगे, दिख रहा है, रिपेमेंट ज्यादा दिख रहा है। आगे रशिया, रशियन फेडरेशन, यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक, एक्सपेंडिचर नेटेड अगेंस्ट, ओके वो सब चीजें, कैश, लाइक ये चीजें आपको अभी समझेगी भी नहीं, बट मैं आपको दिखा रहा हूं। सो ये आ गया आपका राइट कैपिटल रिसीट में क्या क्या गया, रिकवरीज ऑफ लोन्स, कैपिटल रिसीट में क्या आ गया, कैपिटल रिसीट में आ गया रिकवरीज ऑफ द लोन्स एंड एडवांसेस, मिसलेनियस कैपिटल रिसीट, डिसइन्वेस्टमेंट एग्जांपल, एंड लास्ट आ गया बोरोइंग्स, इंटरनल एंड एक्सटर्नल। आगे देखो उसके बाद, सो ये आ गया आपका टोटल, ठीक है। सो ये सब चीजें आपको मिलेगी, अगर आप देखोगे ना आपको हर चीज मिलेगी। So, ये आ गया रिसीट बजट। अब एक्सपेंडिचर बजट देखो, एक्सपेंडिचर में, एक्सपेंडिचर प्रोफाइल, एक्सपेंडिचर बजट, मैं एक्सपेंडिचर बजट में जाता हूं। देखो एक्सपेंडिचर बजट में क्या लिखा है उन्होंने, उन्होंने आपको डिपार्टमेंट वाइज दिया है, देखो डिपार्टमेंट वाइज बजट बनाया, और वो फिर कंसल्ट किया होगा उन्होंने डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर कॉरपोरेशन एंड फार्मर्स वेलफेयर, डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर रिसर्च एंड एजुकेशन, ऐसे उन्होंने मिनिस्ट्री वाइज किया होगा ना। सो मुझे लगा है कंसोलिडेटेड रहना चाहिए, मिनिस्ट्री वाइज ऑल स्टेटमेंट, ये यहां पे जाता हूं, देखो यहां पे दिखेगा आपको बजट, एस्टिमेटेड बजट फॉर 2021, देखो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर फार्मर्स वेलफेयर, उनका एक्सपेंडिचर कितना है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कितना रहेगा, कैपिटल एक्सपेंडिचर कितना रहेगा, टोटल एक्सपेंडिचर कितना रहेगा, डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी उनका देखो रेवेन्यू कितना रहेगा, कैपिटल कितना रहेगा, टोटल कितना रहेगा, ये एस्टिमेटेड है। मिनिस्ट्री ऑफ आयुर्वेद है, मिनिस्ट्री वाइज दिया उन्होंने सब, सब मिनिस्ट्री वाइज दिया, एंड में उन्होंने टोटल ली होगी, इतने सारे मिनिस्ट्रीज है, देखो इट्स नॉट दैट सिंपल। सो ग्रैंड टोटल है इतना सारा, एंड ऑल फिगर्स आर इन क्रोर्स। आगे देखो तो उन्होंने फिर उसके डिटेल्स भी दिए मिनिस्ट्री वाइज के, इन डिटेल्स हर मिनिस्ट्री के दिए। तो इन सिंपल वर्ड्स हमें ये नहीं फॉर्मेट पूछेंगे ऑब्वियसली, बट आपको समझ में आना चाहिए कितना माइन्यूट लेवल पे काम होता है। इट्स नॉट दैट सिंपल, इट्स नॉट दैट सिंपल, ट्राई टू अंडरस्टैंड। सो इतने माइन्यूट लेवल पे काम होता है। आगे
आई डोंट नो ये क्या है. देखो सो यू कैन फाइंड एवरीथिंग यार, यहाँ पे आपको हर चीज. फाइनेंस बिल मतलब टैक्स रिलेटेड है, फाइनेंस बिल मतलब टैक्सेस रिलेटेड. फाइनेंस बिल 2020 इनकम टैक्स के जो चेंजेस आते हैं वो फाइनेंस बिल के थ्रू आते हैं. वही एज ए चार्टर्ड अकाउंटेंट इसमें ज्यादा इंटरेस्टेड रहते हैं. सो जो भी इनकम टैक्स में चेंजेस आएंगे वो फाइनेंस बिल के अमेंडमेंट के थ्रू आएगा. ठीक है, जो भी चेंजेस रहेंगे वो फाइनेंस बिल के थ्रू आएंगे. उसके बाद क्या है, नहीं सो ये चीजें आ गई तो उन्होंने क्या लिखा है देखो आपके इसमें. लेट मी टेक यू टू द टेक्स्ट बुक. तो उन्होंने वही लिखा है, द बजट इज डिवाइडेड इनटू टू थिंग्स. रेवेन्यू बजट, इट विल टॉक अबाउट टू थिंग्स. रेवेन्यू बजट विल टॉक अबाउट रेवेन्यू रिसीट्स एंड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर. एंड दूसरा आता है कैपिटल बजट, इट विल टॉक अबाउट कैपिटल रिसीट्स एंड कैपिटल एक्सपेंडिचर. ठीक है, व्हाट आर द इंपॉर्टेंस ऑफ द बजट, what are the importance of the budget. Union budget is important because it affects people and the economy in general in number of ways. Taxes are the most interesting part of the budget. Tax pe kya government decision lene wali wo sabse interesting part hota hai, because taxes affect each and every person in the economy and everyone is more interested about the taxes. Taxes determine the fate of the businesses and the individuals. The level of disposable income of the taxpayers depends on tax rates presented in the budget. Disposable income means your gross income minus taxes. आप suppose 1 lakh आपकी salary है, your salary is 1 lakh and 10,000 TDS है tax related source. तो 10,000 आपको मिलेगा ही नहीं. भले आपकी salary 1 lakh है, in hand salary is 90,000. Tax minus होने के बाद 90,000 बचेगा. वही आप खर्च कर सकते हो. So at your disposal you get only 90,000 and not 1 lakh. So your gross income is 1 lakh minus taxes 10,000. So I will say your disposable income, which you can dispose of, which you can expend, is 90,000. So disposable income depends on the tax. Agar taxes jyada rahenge to disposable income will reduce. Agar taxes kam rahenge disposable income will increase. So government expenditure on various states such as defense, administration, infrastructure, education and healthcare affect the lives of the citizens and overall economy. All budget also budget is right important because governments use it is a medium for implementing economic policies in the country. Uske through government unke policies implement karte hain. Matlab jo government ne plan kiya hai uska funding kaise hone wala hai wo budget se pata chalta hai. Budgetary actions of the government affects production, size and distribution of income and utilization of human and material resources in the country. Agar government kisi particular sector ko zyada importance de rahi hai to wahan pe demand increase hogi, right? Log accordingly soch sakte hain government kis direction mein ja rahi hai, and accordingly they can change their plans. Thus the scope and the importance of the public finance in the modern economy has undergone an immense change, right, since last 100 years. So, ये समझना इंपॉर्टेंट है एंड देयर फॉर दिस सब्जेक्ट और दिस चैप्टर इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो ओवरऑल मैं आपको जस्ट एक समझाता हूं, ध्यान देना, लिख लेना है कहां पे. तो टाइप्स ऑफ बजट में आई नो नहीं है बट आपको पता होनी चाहिए, इसलिए मैं क्विकली समराइज करूंगा टाइप्स ऑफ बजट. आई वोंट गो इन डिटेल बट मैं खाली समझाऊंगा. देयर आर 3 टाइप्स ऑफ बजट्स. एक होता है सरप्लस बजट. जनरली नो कंट्री फॉलो सरप्लस बजट, ये भी समझ लेना. सरप्लस बजट इज अ बजट जिसमें एक्सपेक्टेड रिसीट्स ऑफ द गवर्नमेंट ऑल रिसीट्स, रेवेन्यू प्लस नॉन रेवेन्यू, टैक्स रिसीट्स एज वेल एज रेवेन्यू नॉन रेवेन्यू, टैक्स रिसीट्स और नॉन टैक्स रिसीट, टोटल रिसीट्स, एक्सपेक्टेड रिसीट्स इज ग्रेटर देन एक्सपेक्टेड एक्सपेंडिचर. रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, कैपिटल एक्सपेंडिचर, ऑल काइंड. Expected expenditure. क्या बोला मैंने बोला when your receipts, expected receipts exceeds expected expenditure. मतलब government जितना collect करती है, they don't spend everything. लोगों से जितना collect होता है, government का जितना पैसा मिलता है, they don't spend everything. उनके पास reserve बचेगा, surplus बचेगा. When receipts are more than expenditure of the government, उस budget को बोला जाता है surplus budget.
Surplus budget is followed when there is inflation. In economy, inflation in the economy, बहुत हैवी इन्फ्लेशन है ना, हाइपर इन्फ्लेशन है, तो गवर्नमेंट बोलती है हम खर्चा नहीं करेंगे, बिकॉज गवर्नमेंट जब एक्सपेंडिचर करेगी तो लोगों के हाथ में पैसा जाएगा, लोगों के हाथ में पैसा जाएगा तो लोग और डिमांड करेंगे, लोग डिमांड करेंगे तो प्राइजेस इंक्रीज होगी, और प्राइजेस इंक्रीज होने से और इन्फ्लेशन होगा, तो गवर्नमेंट क्या करती, बोलती हम खर्चा नहीं करेंगे, हम कम खर्चा करेंगे, मतलब गवर्नमेंट विल फॉलो सरप्लस बजट, सो सरप्लस बजट इज यूज टू चेक द इन्फ्लेशन, सरप्लस बजट इज यूज टू कंट्रोल द इन्फ्लेशन इन द इकोनॉमी, थ्रू विच गवर्नमेंट विल कलेक्ट मोर मनी, लोगों से ज्यादा पैसा लेगी बट एक्सपेंडिचर कम करेगी, सो लोगों के हाथ में पैसा कम बचेगा, ठीक है। दूसरा बजट होता है बैलेंस बजट, जनरली दिस इज जस्ट अ थ्योरेटिकल कंसेप्ट, बैलेंस्ड बैलेंस बजट। सर व्हाट डू यू मीन बाय बैलेंस बजट, वो बजट जिसमें गवर्नमेंट के एक्सपेंड राइट गवर्नमेंट के एक्सपेक्टेड रिसीट्स आर इक्वल टू एक्सपेक्टेड एक्सपेंडिचर, गवर्नमेंट के एक्सपेक्टेड रिसीट्स आर इक्वल टू एक्सपेक्टेड एक्सपेंडिचर, दिस इज ए थ्योरी, मतलब जितना गवर्नमेंट कलेक्ट करेगी उतना ही लोगों को देगी, जनरली ऐसे कभी होता नहीं बट एक थियोरेटिकल कंसेप्ट है। एंड जो सबसे कॉमन बजट होता है जो आप ऑलमोस्ट एवरी कंट्री फॉलो इज अ डेफिसिट बजट, जिसमें गवर्नमेंट के रिसीट्स आर लेस देन गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर, गवर्नमेंट जितना रिसीट्स का लेती है उससे ज्यादा एक्सपेंडिचर करती है, मतलब गवर्नमेंट के पास पैसा नहीं होता है फिर भी गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर करती है थ्रू बोरोइंग्स एंड एवरीथिंग, राइट। जनरली डेवलप लाइक गवर्नमेंट क्यों ज्यादा खर्चा करती है, बिकॉज गवर्नमेंट वॉन्ट्स टू डेवलप द इकोनॉमी, गवर्नमेंट जनरली ये टू इज यूज वेन ए लॉट ऑफ डेवलपमेंट इज रिक्वायर्ड, जब किसी इकोनॉमी को डेवलप होना है तो जनरली लाइक डेफिसिट बजट फॉलो करते हैं, इज रिक्वायर्ड, या जब डिफ्लेशन होता है राइट, जब डिप्रेशन होता है इकोनॉमी में तो गवर्नमेंट डेफिसिट बजट करती है, लोग प्राइजेस बहुत कम है, लोगों के पास पैसा ही नहीं है, लोग डिमांड ही नहीं कर रहे, प्राइजेस गिर रही है, ऐसे केसेस में गवर्नमेंट भरपूर खर्चा करेगी, उसकी वजह से होगा क्या कि लोगों के हाथ में पैसा आएगा, जैसे लोगों के हाथ में पैसा आएगा पीपल विल स्टार्ट डिमांडिंग मोर एंड मोर, राइट, उनकी डिमांड इंक्रीज होने से प्राइजेस इंक्रीज होगी, प्राइजेस इंक्रीज होने से बिजनेसेस को लगेगा चलो आज डिमांड आ रही है, डिमांड अच्छे दिन आ रहे हैं, राइट, एंड दे विल स्टार्ट प्रोड्यूसिंग मोर एंड मोर, उसकी वजह से एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा तो लोगों के हाथ में और पैसा आएगा, इकोनॉमी ट्रैक पे आ जाएगी। सो अगर योर रिसीट्स आर मोर देन एक्सपेंडिचर वो सरप्लस बजट बोलो, व्हेन योर रिसीट्स आर इक्वल टू एक्सपेंडिचर वो बैलेंस बजट आ गया, जनरली गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर एग्जिट्स रिसीट्स दैट इज अ डेफिसिट बजट, ठीक है। सो देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ बजट जस्ट फॉर योर इन्फॉर्मेशन, ठीक है। और इंडिया ने कभी भी मतलब जब से और आने वाले और 50-60 साल कम से कम हम डेफिसिट बजट में रहेंगे, इवन यूएस फॉलो डेफिसिट बजट, दे डोंट फॉलो सरप्लस बजट, बिकॉज एवरी गवर्नमेंट लेट स्पेंड्स मोर देन व्हाट दे एक्चुअली रिसीव, ठीक है। सो दीज आर द टाइप्स ऑफ द बजट्स, सो ये चैप्टर हमने अच्छे से किया है, ठीक है। सो एवरीथिंग इज कवर्ड, ये आपको याद रहना चाहिए, वी आर टॉकिंग अबाउट द फाइव थिंग्स, पब्लिक एक्सपेंडिचर, पब्लिक रेवेन्यू, पब्लिक डेट, फिस्कल पॉलिसी, जो तीन चीजों की पॉलिसीज को कंबाइन बोला जाएगा फिस्कल पॉलिसी, एंड फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। एंड वी टॉक अबाउट द बजट, राइट। बजट में एक्चुअली ये लिखा नहीं कि इट इज फॉरवर्ड लुकिंग बैकवर्ड लुकिंग वगैरह, ये मैंने आपको समझाया और मैंने आपको दिखाया भी, एवरी बजट टॉक्स अबाउट द थ्री ईयर्स, प्रीवियस ईयर एक्चुअल वैल्यूज, करंट ईयर रिवाइज वैल्यूज, बजटेड वर्सेस रिवाइज, क्या आपने प्लान किया था क्या आए हैं, और नेक्स्ट ईयर के बजटेड वैल्यूज, सो आज हम उसको बजटेड वैल्यूज बोल रहे हैं, नेक्स्ट ईयर में उसके रिवाइज वैल्यूज आए रहेंगे, और इस ईयर के जो रिवाइज वैल्यूज है नेक्स्ट ईयर में एक्चुअल वैल्यूज हो जाएंगे, तो ऐसे साइकिल वो कंटिन्यू रहेगी। सो दिस इज ऑल अबाउट यूअर व्हाट पब्लिक फाइनेंस, ठीक है। लेट मी चेक, सो कल इवनिंग में मैं कोई लेक्चर नहीं रखूंगा,
बट परसों लेक्चर रहेगा एंड विल बी स्टार्टिंग विथ द मनी मार्केट एंड कैपिटल मार्केट इन इंडिया. ठीक है, ये चैप्टर हम 27, 28, 29, 30 तक खत्म हो जाएगा. तो राइट, फिर अपना बचेगा शायद से एक ही चैप्टर बचेगा इसमें से, विच इज राइट, ये बहुत फॉरेन ट्रेड इन इंडिया, दो तीन पेजेस का ही रहेगा. यस, फॉरेन ट्रेड इन इंडिया दो तीन पेजेस का ही है. ठीक है, और वहां पे इंडेक्स नंबर वाला कोई तो चैप्टर है. सर जीएसटी इज लेफ्ट, आई थिंक जीएसटी वो वाले नहीं पूछने वाले, वो जीएसटी इज लेफ्ट सर कि ये जो अंदर वाला है वो नहीं पूछेंगे, ये वाला यही ना, तुम लोग यही बोल रहे हो ना. ये नहीं पूछने वाले बोलो. ठीक है, आई विल कवर. ओके, ध्यान देना, वी हैव 10 मिनट्स, 10 मिनट्स में मैं कवर करता हूं, ध्यान देना. गुड्स एंड सर्विस टैक्स, द गुड्स एंड सर्विस टैक्स केम इन टू इफेक्ट ऑन सीए डे, फर्स्ट जुलाई इज अ सीए डे, came into effect in India on 1st July 2017. It was proposed by the Kelkar Task Force on the implementation of Fiscal Responsibility and Budget Management Act in 2003 में आया. उस Act ने, FRBM Act ने Kelkar Task Force right form करने को बोला. FRBM Act आ गया and उस Act के मुताबिक एक कमिटी कंस्टिट्यूट की गई, उसका नाम था केलकर टास्क फोर्स. एंड केलकर टास्क फोर्स सेड इट इज अ नीड टू चेंज द इनडायरेक्ट टैक्स सिस्टम इन इंडिया. इट इज वन नेशन वन टैक्स जैसे कंसेप्ट आनी चाहिए, ऐसे 2004 में ही एट केलकर टास्क फोर्स ने बोला था. देन केम यूपीए गवर्नमेंट, कांग्रेस की गवर्नमेंट, पी चिदंबरम वर्क वेरी हार्ड फॉर द गेटिंग जीएसटी. And बाद में अरुण जेटली के अंडर वो जीएसटी एक्चुअली इंप्लीमेंट भी हुआ. सो इट इज नॉट, क्रेडिट डज नॉट गोट ओनली गो टू द बीजेपी, इट ऑल्सो गोज टू द कांग्रेस, बिकॉज उन्होंने उस पर ऑलमोस्ट 7-8 ईयर्स उन्होंने वर्क किया था, लेकिन दे डिडंट हैव द मेजोरिटी राइट, इसलिए वो पास नहीं हुआ. एंड राइट, बीजेपी गवर्नमेंट गॉट ए मेजोरिटी एंड उन्होंने वो पास भी करवा लिया. सो 1st July 2017 को जीएसटी इंप्लीमेंट हुआ इंडिया में. इट वॉज प्रपोज बाय केलकर टास्क फोर्स ऑन implementation of right FRBM Act in July 2004. The 101st amendment in the Constitution Act 2016 provided for constitution of GST Council. Try to understand, हुआ क्या? अगर ये नया act लाना है central government को, तो government को constitution में कोई amendments करने पड़े. तो 101st amendment मतलब independence के बाद जब फर्स्ट टाइम अंबेडकर राइट जिन्हें जो अब हमें कॉन्स्टिट्यूशन दिया था उसमें ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम चेंजेस किए जा रहे हैं. तो इट वॉज 101st अमेंडमेंट टू द कॉन्स्टिट्यूशन राइट, उसके अंडर एक कमिटी राइट गुड्स एंड सर्विस टैक्स काउंसिल बोल के कंस्टिट्यूट किया गया, कंप्राइजिंग यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर दैट इज अरुण जेटली एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम राइट, यूनियन राइट क्या बोला उन्होंने राइट, उन्होंने बोला कंप्राइजिंग यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर, मिनिस्टर ऑफ द स्टेट रेवेन्यू एंड फाइनेंस मिनिस्टर्स ऑफ ईच स्टेट इंपावरिंग द राइट द काउंसिल टू मेक रिकमेंडेशंस ऑन जीएसटी रेट्स, एग्जम्पशन थ्रेशोल्ड वगैरह वगैरह. हुआ क्या, एक कमिटी बनाई गई पान इंडिया, एक कमिटी बनाई गई पान इंडिया, उसमें आपके यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर्स रहेंगे अरुण जी, यूनियन राइट लेट अरुण जेटली यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर, फिर स्टेट रेवेन्यू मिनिस्टर भी रहता है राइट, दूसरा रहेगा राइट, कौन कौन रहेंगे उन्होंने बोला यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर, मिनिस्टर ऑफ द स्टेट, आई डोंट नो तब कौन थे मिनिस्टर ऑफ द स्टेट रेवेन्यू वाला, मिनिस्टर ऑफ द स्टेट रेवेन्यू एंड हर स्टेट के FM, स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर, मतलब हर स्टेट को रिप्रेजेंट करने के लिए उनका फाइनेंस मिनिस्टर. तो इन सब की एक कमिटी बन गई, एक काउंसिल बन गई, उसको बोला गया राइट गुड्स एंड सर्विस टैक्स काउंसिल, उसको बोला जाएगा जीएसटी काउंसिल. तो फिर इस काउंसिल के डिलीब्रेशन हुए, एक्चुअली काउंसिल अब भी नहीं बनी थी, ये काउंसिल कांग्रेस के गवर्नमेंट के बीच में ही बनी थी, बट उन राइट ऑब्वियसली काउंसिल में डिस्कशन होते, डिबेट्स होते, अपोजिशन होता है, तो धीरे धीरे वो उस पर इतना स्टडी हो गया, इतने सारे डिलीब्रेशन हो गए, जो भी लोगों के क्वेश्चन थे
हर हर स्टेट का जो भी क्वेश्चन था वो सॉल्व किया गया एंड फिर आपका क्या आ गया जीएसटी एक्ट ऑन 1 जुलाई 2017 आगे। लेकिन महाराष्ट्र जैसे स्टेट का क्या कंसर्न था, महाराष्ट्र इज द मोस्ट डेवलप्ड स्टेट इन इंडिया, आप लोग मानो ना मानो दैट इज अ फैक्ट, यहाँ पे टैक्स कलेक्शन सबसे ज्यादा होता है। तो जीएसटी आने के बाद गवर्नमेंट का, महाराष्ट्र गवर्नमेंट का टैक्स कलेक्ट अपने पर शेयर कम हो जाएगा बिकॉज ऑल इंडायरेक्ट टैक्सेस विल बी कलेक्टेड बाय गवर्नमेंट एंड सब स्टेट्स में बटेंगे। तो महाराष्ट्र गवर्नमेंट, गुजरात गवर्नमेंट, इनका प्रॉब्लम ये था, ये बोल रहे थे कि हमारा कलेक्शन जितना ज्यादा है तो बाद में हमें कम मिलेगा, तो स्टेट गवर्नमेंट वॉज कंसर्न। तो पहले क्या बोला गया, फिर उस टाइम ऐसे हुआ कि चलो महाराष्ट्र जैसे स्टेट को जिनका कलेक्शन ज्यादा होता है, तो गवर्नमेंट ने बोला कि हम पहले क्या करेंगे, जीएसटी आने के बाद टैक्स कलेक्शन थोड़ा कम रहेगा, हम आपको कंपेंसेट करेंगे, हम आपको खुद होके पैसे देंगे, जो भी आपका शेयर होगा राइट, जितना कम गिरेगा एक एस्टिमेटेड बेसिस, नेक्स्ट 5 इयर्स, नेक्स्ट 10 इयर्स, जो भी उनका डिसीजन हुआ होगा, हम आपको उतना कंपेंसेट करवा के देंगे। बिकॉज देयर आर सम स्टेट जो जीएसटी की वजह से बेनिफिट होगा, क्योंकि उनका एक्चुअल टैक्स कलेक्शन वैसे कम था बट जीएसटी आने के बाद उनको ज्यादा शेयर मिलेगा सेंट्रल से, तो और महाराष्ट्र जैसे स्टेट्स विल बी एट अ डिसएडवांटेज, उनको कम शेयर मिलेगा पहले से, अगर जीएसटी नहीं होता तो दे कुड हैव कलेक्टेड मोर टैक्सेस, बट जीएसटी के बाद उनको जो सेंट्रल से शेयर आने वाला है वो कम रहेगा, इसलिए वो अपोज कर रहे थे। जनरली जो डेवलप स्टेट थे वो अपोज कर रहे थे, तो उनको बोला गया कि आपको जो कम गिरेगा नेक्स्ट 5 इयर्स हम आपको कंपेंसेट करवा के देंगे। तो समहाउ दे कन्विंस्ड ऑल दी स्टेट्स टू एक्सेप्ट द जीएसटी। ठीक है, आगे जीएसटी इज डिफरेंट फ्रॉम द एक्साइज और सेल्स टैक्स इम्पोज एज ए सिंगल स्टेट लेवी ऑन द मैन्युफैक्चरर और सेल ऑफ द प्रोडक्ट। पहले जो सेल्स टैक्स था या वैट था, हर स्टेट का अलग अलग वैट था, महाराष्ट्र एम वैट बोलते थे, महाराष्ट्र वैट, ऐसे गुजरात वैट था, कर्नाटक वैट था, हर स्टेट के अलग अलग वैट थे, वो अपने अपने टैक्स रेट्स लगाते थे, उससे बहुत सारा कंफ्यूजन था। लाइक महाराष्ट्र का डीलर अगर गुजरात में सेल करता है, महाराष्ट्र का डीलर गुजरात में सेल करेगा तो महाराष्ट्र स्टैट वो लगाएगा राइट, गुजरात वाले को उसका बेनिफिट नहीं मिलता था बिकॉज उसने दूसरे स्टेट से परचेस किया। अगर हम गुजरात से परचेस करते तो वो गुजरात का वैट लगाता था, उसका बेनिफिट हमें नहीं मिलता था, मतलब सेट ऑफ जो कंसेप्ट होती है वो नहीं, हम इनपुट माइनस आउटपुट का बेनिफिट नहीं मिलता था, तो ये सब प्रॉब्लम्स आते थे बिकॉज देयर वाज नो यूनिफॉर्म टैक्स। तो उसके लिए जीएसटी लाया गया। तो उन्होंने लिखा है, ध्यान देना, जीएसटी इज डिफरेंट फ्रॉम द एक्साइज, एक्साइज ऑन प्रोडक्शन, एक्साइज चला गया, मैंने पहले बोला एक्साइज कैंसिल हो गया, एंड सेल्स टैक्स इम्पोज एज अ सिंगल स्टेज लेवी ऑन मैन्युफैक्चर और सेल ऑफ द प्रोडक्ट, इट इज कॉम्प्रेहेंसिव टैक्स बेस विथ नेशन वाइड कवरेज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, एक ही लाइक पूरे नेशन में एक ही टैक्स रहेगा। आगे जीएसटी विल रिप्लेस द फॉलोइंग टैक्सेस लेवीड एंड कलेक्टेड बाय द सेंटर एंड स्टेट्स सच एज सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी, प्रोडक्शन पे सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी लगती थी वो कैंसिल हो गई, जीएसटी को रिप्लेस, जीएसटी रिप्लेस किया, सर्विस टैक्स, एडिशनल ड्यूटीज ऑफ कस्टम राइट, स्टेट वैल्यू एडेड टैक्स, मैंने बोला वैट, हर स्टेट का अलग अलग वैट था, एंट्री टैक्स, इंटरनमेंट टैक्स, ये सब चले गए, इनकी जगह किसने ले ली, जीएसटी ले ली। ठीक है, आगे गुड्स सेंट्रल जीएसटी, आपका जो जीएसटी होगा ट्राई टू अंडरस्टैंड, अगर बायर एंड सेलर दोनों महाराष्ट्र के और दोनों सेम स्टेट के, तो जो जीएसटी बिल बनेगा उसमें जीएसटी को डिवाइड करके लिखा जाएगा सेंट्रल जीएसटी कितना है और स्टेट जीएसटी कितना है, सेंट्रल जीएसटी सेंट्रल को जाएगा, स्टेट जीएसटी कलेक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी, बाद में स्टेट गवर्नमेंट को देगी। ट्राई टू अंडरस्टैंड, ये 98 रुपीज जो दिख रहा है ये क्रेडिट करेगी सेंट्रल गवर्नमेंट, रखेगी भी सेंट्रल गवर्नमेंट, ये जो 98 रुपीज जो दिख रहा है वो क्रेडिट करेगी स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट, देगी स्टेट गवर्नमेंट को। सो व्हेन बायर एंड सेलर बिलोंग्स टू द सेम स्टेट, सो जब सेलर बायर को गुड सेल करेगा, सर्विसेज प्रोवाइड करेगा, तब वो सीजीएसटी एंड एचजीएसटी अलग अलग लगाएगा। ठीक है, सो देखो सीजीएसटी क्या है, इट्स अ टैक्स लेविड ऑन द इंटरस्टेट विद इन द सेम स्टेट सप्लाईज ऑफ बोथ गुड्स एंड सर्विसेज बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट which is governed by the CGST Act. What is HGST Act? Right. Tax levied by the state in which goods and services are consumed and not are consumed and not by the state in which goods and services are manufactured. Interstate IGST. जब महाराष्ट्र का बायर है एंड कर्नाटक का सेलर है,
जब ऐसे इंटरेस्ट रेट रहेगा इंटरेस्ट रेट तो आईजीएसटी आएगा. इट इज अ टैक्स लेविड ऑन ऑल इंटरेस्ट रेट सप्लाईज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज राइट विच आर गवर्न बाय आईजीएसटी. यहाँ पे इंटरेस्ट रेट चाहिए. इट शुड नॉट बी इंटरेस्ट रेट, इट शुड बी इंटरेस्ट रेट. आगे कंपेंसेशन पार्ट. इट इज द लॉस ऑफ द एक्सपेक्टेड इनकम ऑन द पार्ट ऑफ द स्टेट गवर्नमेंट. जैसे मैंने बोला महाराष्ट्र गवर्नमेंट बोल रही थी कि हम रेवेन्यू लूज करेंगे जीएसटी आने के बाद, तो उनको कंपेंसेशन मिलेगा. ठीक है. एक्सपेक्टेड बेनिफिट्स ऑफ जीएसटी. क्रिएशन ऑफ यूनिफाइड कॉमन, लाइक क्रिएशन ऑफ यूनिफाइड कॉमन नेशनल मार्केट फॉर इंडिया. पूरे इंडिया में एक ही मार्केट रहेगा, एक ही टैक्स रहेगा. पूरे इंडिया में एक ही मार्केट रहेगा, एक ही टैक्स रहेगा. नेशन वाइड एक ही मार्केट, किधर भी जाओ आपको सेम टैक्स पे करना है. ठीक है. बूस्ट टू फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स, मेक इन इंडिया कैंपेन एक्सेट्रा. देन हार्मोनाइजेशन ऑफ लॉज. ठीक है, हार्मोनाइजेशन ऑफ लॉज. सब लॉज को अलग अलग लॉज अलग अलग बात कर रहे थे, सबको एक के अंडर ला के रख दिया जीएसटी. राइट. प्रोसीजर्स एंड रेट्स ऑफ टैक्स. अब एक ही रेट्स, सेम रेट्स पान इंडिया, सेम प्रोसीजर पान इंडिया, ऑल लॉज को एक साथ यूनिफाइड कर दिया जीएसटी. वन नेशन वन लॉ वन टैक्स. बूस्ट एक्सपोर्ट्स एंड मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी. इंप्रूवमेंट इन द ओवरऑल इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट इन द कंट्री. सिंप्लीफाइंग टैक्स सिस्टम, ये सबसे इंपॉर्टेंट था. सिंप्लीफाइंग टैक्स सिस्टम इन कंट्री. रिड्यूसिंग फिस्कल प्राइस फाइनल प्राइजेस ऑफ द गुड्स. देन बूस्ट द इंडस्ट्रियल सेक्टर. बहुत सारे गवर्नमेंट के ऑब्जेक्टिव है. पॉवर्टी रेडिकेशन बाय जनरेटिंग मोर एम्प्लॉयमेंट एंड मोर फाइनेंशियल रिसोर्सेज. तो उन्होंने आपको एक एग्जाम्पल दिखाया है कि देयर इज अ सीजीएसटी, देयर इज एचजीएसटी. बस इतना ही है. तो आपको मुझे नहीं लगता कि ये ज्यादा कुछ पूछेंगे इसके बारे में. ठीक है, जीएसटी के बारे में. स्टिल जस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन. ठीक है. तो ये जीएसटी था. सीजीएसटी और एचजीएसटी कब लगते हैं? व्हेन बायर एंड सेलर बिलोंग्स टू द सेम स्टेट, तब जो जीएसटी लगता है वो दैट इज डिवाइडेड इनटू टू पार्ट, सीजीएसटी एंड एचजीएसटी. बोथ इज कलेक्टेड बाय सेंटर, बोथ इज कलेक्टेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट, बट उसमें से सीजीएसटी पार्ट उनके पास रहेगा, एचजीएसटी पार्ट स्टेट गवर्नमेंट को देंगे. आईजीएसटी कब लगता है? आईजीएसटी लगता है इन राइट व्हेन बायर एंड सेलर बिलोंग्स टू डिफरेंट स्टेट. उसमें एक ही टैक्स लगता है, वो टैक्स कलेक्ट करता है, उसको बोलते हैं आईजीएसटी टैक्स. वो जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के पास, कलेक्ट करेगा सेंट्रल गवर्नमेंट, और तीन गवर्नमेंट्स में बांटेगा वो. एक सपोज महाराष्ट्र और गुजरात के बीच में, तो अकॉर्डिंगली बाद में वो एडजस्टमेंट हो जाएगी. ट्राई टू अंडरस्टैंड. सो वो महाराष्ट्र गवर्नमेंट, गुजरात गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट में वो एडजस्टमेंट हो जाएगी. और एक होता है लाइक वो आपके यूनियन यूटी राइट, यूनियन टेरिटरी जीएसटी, यूटी जीएसटी. अगर हम यूनियन टेरिटरी के लिए अलग जीएसटी है यूटी जीएसटी, उसके बारे में कुछ लिखा नहीं है. बस फॉर योर इन्फॉर्मेशन, ये सब चीजें हैं आपके सिलेबस में, नथिंग एल्स. ठीक है, इसके साथ कुछ बाकी है क्या? आई थिंक आई हैव कवर्ड एवरीथिंग. ठीक है. सो कल हमारा कोई लेक्चर नहीं रहेगा. नेक्स्ट लेक्चर में वी आर स्टार्टिंग विद द सेकंड लास्ट टॉपिक. सो इट विल टेक 3 to 4 डेज. तो 31 जनवरी तक वो भी हमारा चैप्टर खत्म हो जाएगा. थैंक यू.